Hello friends, today we will learn about phonic sound of I. हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। फ्रेंड्स, एलकेजी का जो सिलेबस है उसमें का नेक्स्ट टॉपिक आज देखेंगे फोनिक साउंड ऑफ आई। आज के इस वीडियो में हम आई का फोनिक साउंड और आई के जो वर्ड हैं उनका प्रोनाउंसिएशन सीखेंगे। फ्रेंड्स, छोटे बच्चे जब स्टार्टिंग में इंग्लिश रीडिंग सीख रहे होते हैं तो उन्हें पहले अल्फ़ाबेटिकल फोनिक साउंड सिखाया जाता है। ये हम सब पिछले वीडियो में देख चुके हैं। फोनिक साउंड हमारे इंग्लिश लर्निंग में काफ़ी हेल्पफुल होता है, इंग्लिश रीडिंग में काफ़ी हेल्पफुल होता है। तो अब हम शुरू करते हैं आई का फोनिक साउंड। फ्रेंड्स, बच्चों की लर्निंग इजी करने के लिए आई का जो साउंड है उसे कई कैटेगरी में डिवाइड किया गया है। तो चलिए देखते हैं वो कौन सी कैटेगरी है। पहला आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे इप साउंड, दूसरा है इट साउंड, तीसरा है इन साउंड, नेक्स्ट इग साउंड, इब साउंड। तो इन सब लेटर के साथ में आई जो है वो मीनिंगफुल वर्ड बनाता है। तो चलिए पहले हम प्रैक्टिस करते हैं इप साउंड का। आई पी, इप। तो जब हम इसे एस के साथ प्रोनाउंस करेंगे, एस का फोनिक साउंड होता है श। स इप सिप। एल का फोनिक साउंड होता है ल। ल इप लिप। एच का फोनिक साउंड होता है हा। हा इप हिप। डी का फोनिक साउंड होता है ड। ड इप डिप। तो अगेन हम लर्न करते हैं स इप सिप, ल इप लिप, ह इप हिप, ड इप डिप। तो अगेन देखते हैं हम इट साउंड, यानी कि आई टी इट। तो यहाँ पे एल का फोनिक साउंड ल होता है, तो ल इट लिट, ह इट हिट, क इट किट, ब इट बिट। नेक्स्ट आई एंड इन, व इन विन, ट इन टिन, फ इन फिन, श इन सिन। आई जी इग साउंड, ड इग डिग, व इग विग, ज इग जिग, र इग रिग। नेक्स्ट आई बी इब, इब साउंड, फ इब फिब, र इब रिब, श इब शिब, ज इब जिब। और प्रैक्टिस देख लेते हैं यहाँ पे। ज इप जिप, ट इप टिप, प इट पिट, स इट सिट, प इन पिन, ब इन बिन, फ इग फिग, ब इग बिग, न इब निब, ब इब बिब। इसमें एक साउंड और है इल साउंड, आई एल एल, इल। ब इल बिल, फ इल फिल, व इल विल, ह इल हिल। तो ये रहा आपका आई का फोनिक साउंड। इसको और भी इजी बनाने के लिए हम ये कर सकते हैं कि बच्चों को पहले इप साउंड यानी कि आई पी का प्रैक्टिस करा लें, फिर आई टी का प्रैक्टिस करा लें यानी कि I P ip, I T it, I N in, I Z ig, I B ib, I L L ill। इन साउंड का प्रैक्टिस कराने के बाद फिर हम इस तरीके के 3 लेटर वर्ड की प्रैक्टिस कराएं तो बच्चों की लर्निंग और भी इजी हो जाएगी। फ्रेंड्स, आज के वीडियो में बस इतना ही। ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताइएगा। आई के फोनिक साउंड पे जो भी प्रैक्टिस क्वेश्चंस हैं, जो भी एक्सरसाइज हैं, वो हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। तो हमारा नेक्स्ट वीडियो देखने के लिए यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।